बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम दोस्तों ਨੂੰ ਰੈਕਸ ਕਿਚਨ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀਦ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗਾ ਆਲੂ ਅੰਡੇ ਵਾਲੇ ਸਮੋਸੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣਾਈਦੇ ਆ। ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਬੜੇ ਖਸਤਾ ਸਮੋਸੇ ਬਣਦੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਸੀਂ ਸਮੋਸੇ ਪੱਟੀ ਦੀ ਡੋ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ 400 ਗ੍ਰਾਮ ਮੈਦਾ ਲਿਆ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ 1 ਚਮਚ ਸਾਬਤ ਜ਼ੀਰੇ ਦਾ ਤੇ 1 ਚਮਚ ਅਜਵਾਇਣ ਦਾ ਪਾ ਲਓ। 4 ਚਮਚ ਘਿਓ ਦੇ। मैं देसी घ्यो इस्तेमाल कर रहा। तुम कोई भी आयल इस्तेमाल कर सकते हो, कोई भी घ्यो इस्तेमाल कर सकते हो। ये 1 चम्मच नमक शामिल कर लो तो इन्होंने सब चीज़ों अच्छी तरह मिक्स कर लो तो नाल थोड़ा थोड़ा पानी पा के इसनों आटे की तरह गुन्नी जाना है। ये डो थोड़ी ज़्यादा नरम नहीं होनी चाहिए तो बहुत ज़्यादा सख्त भी ना हो। बस हल्का हल्का पानी पा लो, ज़रूरत के मुताबिक थोड़ा जहा फिर पा लो तो इसनों अच्छी तरह गुन लो। डो साड़ी तैयार हो गई है। इन आधे घंटे वास्ते रख देंगे। आधा पौना घंटा तकरीबन हो गया है। हुण असीं इस डो के पेड़े बना लेने छोटे छोटे ताकि टिक्कियां बेल लईए। गोल गोल टिक्कियां बना लैनियां इस तरह तो उस तो बाद उन्होंने सेंटर विचों कट के 1 टिक्की दे 2 समोसा पट्टियां बन जाएंगियां। सारियां पट्टियां तुसीं इस तरह ही तैयार कर लो। हुण असीं मसाला बनावांगे जिहड़ा असीं समोसियां 'च फिल करना है। फ्राई पैन 'च थोड़ा जिहा तेल पा के गर्म करो। थोड़े जिहे बरीक कटे हुए प्याज पा लो। 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट पा लो। एक चम्मच नमक का, 1 चम्मच जीरा पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच काली मिर्च, 1 चम्मच लाल मिर्च तो बिल्कुल थोड़ी जी हल्दी 1/4 हिस्सा चम्मच का वो शामिल कर लो। तो मसाले में थोड़ा जिहा भुनो। जरूरत के मुताबिक थोड़ा जिहा पानी भी शामिल कर लो। हुण असीं इहदे विच मैश किए हुए आलू शामिल करांगे। ये असीं बॉयल करके आलूआं नूं तो मैश कर लिया सी। इहनूं अच्छी तरह मिक्स कर लो। दो हरियां मिर्चां बरीक कट के शामिल कर लो। तो हुण इस विच 2 अंडे असीं बॉयल करके उन्होंने बरीक बरीक कट लिया सी वो पा देंगे। इन्हों अच्छी तरह मिक्स करके हरा धनिया पा लो। हरा धनिया पा के तो सारा मसाला जिहड़ा है बिल्कुल तैयार हो गया साडा, जिहड़ा असीं समोसिਆਂ 'ਚ फिल करना है। हुण असीं समोसे बनावांगे। समोसा पट्टी इस तरह हाथ रख लेना, एक साइड तो फोल्ड करना है। इनू थोड़ा थोड़ा पानी लगाना है ताकि अच्छी तरह जुड़ जान। इस तरह हथ विच इनू तुसीं रख के तो ये मसाला फिल कर लो। मसाला जरूरत के मुताबिक थोड़ा पा लो, ज़्यादा पा लो, थोड़ी अपनी मर्जी है। हुण उतली साइड तो असीं इहनूं पानी ला के तो अच्छी तरह बंद कर देंगे।
पानी ला के बंद करना ਜ਼ਰੂਰੀ है, इस वास्ते है कि जो ਅਸੀਂ फ्राई करांगे फिर खुलणगे नहीं, वरना खुल जाएंगे। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਸਮੋਸੇ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਥੱਲੇ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਤੋਂ डिज़ाइन बना देंगे। कांटे का डिज़ाइन बन गया खूबसूरती वास्ते। इस तरह असीं सारे समोसे तैयार कर लेने। हुण असीं इहनूं फ्राई करते हैं। कढ़ाई च तेल पा के उन्होंने गर्म कर लो, तो एक एक करके समोसे पा लो। समोसे दरमियानी अग ते ही तैयार होने हैं। एक दो दफ़ा इनू हिला दो ताकि एक साइड तो सड़ ना जान। साढ़े आलू अंडे वाले समोसे बिल्कुल तैयार हो गए, बड़े अच्छे तैयार हो गए। तुसीं ज़रूर ट्राई करना है, इंशाल्लाह बहुत अच्छे घर समोसे तुसीं भी बना सकते हो। खुदा हाफिज़।